खाना बहुत अच्छा है, तो थाली सिस्टम है, हम उदयपुर से आए हैं या लगी सर कटी जय बाबा रे का बोल खाटो ने रे से की रोज डेली ये पिक भट्टी से पका हुआ खाना तो बहुत अच्छा चीज रहती है और उनका टेस्ट बढ़ता है था। लापसी आपसी देसी घी में। हेलो एंड वेलकम बैक टू वेजी ब्रदर्स। तो आज हम लेके आए आपको जोधपुर पाली हाईवे पे नीमला गांव के पास में आई हुई है जंबेश्वर। ये देखो आप, गुरु जंबेश्वर भोजनालय और 15-17 साल पुरानी ये शॉप है। वेजिटेरियन खाने के लिए बेस्ट जगह है ये। तो इनकी स्पेशल थाली ट्राई करेंगे अपन। और लाइट भी लग गई है तो लाइक जरूर कर देना आप। 24 घंटे ओपन रहती है ये। और यहाँ पे देखो ट्रक वगैरह, अच्छी व्यवस्था है यहाँ पे गाड़ी के लिए। आप एनी टाइम आओ, आपको यहाँ अच्छी पार्किंग वगैरह मिलेगी और इनका खाना भी आपको ट्राई करके बताएंगे। ये देखो बैठने की जगह। जैसे जैसे रात होगी ना वैसे वैसे यहाँ लोग आएंगे और वो खाना खाएंगे। मोस्टली ट्रक ड्राइवर भी आते हैं यहाँ पर। तो ये देखो यहाँ पे कस्टमर बैठे हैं। क्या नाम है आपका? श्यामलाल। क्या आपका? बुटाराम विष्णु साहब। कहाँ से आए आप? मैं इधर जोधपुर खाली करके आया। अच्छा, ट्रक लेके आए हो? ट्रक लेके आया। तो ये देखो ट्रक ड्राइवर है। तो कैसा लगा इनका खाना वगैरह? खाना अच्छा है। अच्छा। आपसी 365 देना। अब यहाँ जाते वक्त ही रुकता हूँ। अच्छा, तो स्पेशल लापसी के लिए रुकता हूँ। लापसी के लिए। और सुविधा ही ठीक है। सर्विस वगैरह नहाने कैसी है? की सर्विस अच्छी है। अच्छा, ट्रक वाले तो नहाने की जगह चाहिए आप। नहाने वाने की और स्टाफ भी अच्छा है। हाँ, वही मेन तो यही चाहिए, सर्विस। आज नहीं रुकना चाहिए। बहुत अच्छे और खाना? आदमी है, कोई दिक्कत नहीं। थाली अच्छी है? अच्छी है। खाना रेट भी वगैरह? बहुत एक नंबर है। एक नंबर। एक तो ये देखो जेन्युइन रिव्यू है, रेट ही वाजिब लगा। वाजिब रेट है। बस वही है। रेट देख के लो। ट्रक वाले तो स्पेशल खाना अच्छा मिल जाए, नहाने धोने की व्यवस्था मिल जाए। सुविधा तो फुल है, कोई दिक्कत नहीं है। आप कितने टाइम से आ रहे हो यहाँ पर? मैं करीब 10-12 साल से आ रहे हैं। 10-12 साल हाँ, से। तो ये रेगुलर देखो- इधर आते जाते रहते हैं। सुल्ले खाना हाँ, अच्छा, अच्छा खाना है जो चूल्हे का खाना, चूल्हे का उसका खाना। मजा अलग आता है। हाँ, वो ऐसा को लग रही आग पे। भट्टी से पका हुआ खाना तो बहुत अच्छा चीज रहती है और उनका टेस्ट बढ़ता है था। लापसी आपसी देसी घी में। और पास में हाँ, पिंचर की पिंचर दुकान की है तो दुकान आपके है। सर्विस मिल जाती है। भाई फैसिलिटी है। और Facility। हर प्रकार की सुविधा है। तो ये देखो इनकी ट्रक वगैरह पड़ी है यहाँ पे। हर प्रकार की बहुत सुविधा। सारे ट्रक वगैरह आते हैं। हाँ, तो स्पेशल ट्रक वाले तो आ ही सकते हैं, पर फैमिली भी आ सकती है यहाँ पे। देखो फैमिली के लिए भी अलग व्यवस्था है यहाँ पे। थाली सिस्टम है ज्यादातर यहाँ पे। स्टाफ बहुत अच्छा है। हैंडल भी अच्छा करता है। ऑनर कैसे है? बहुत उन्होंने अच्छी अच्छा बैठ के बात करे कहां से है, कहां है, बात। सीधे सैंपल आ वही गए है। हैं। मनोरंजन बढ़ता हाँ। है। तो ये देखो जेन्युइन रिव्यू है इनका। और ये भोजनालय है। तो अब इनकी स्पेशल थाली आपको बताएंगे। काका होटल बोलते हैं इसको, नहीं? हाँ, काका होटल। तो ये है इनकी रसोई। आप देखो एकदम सब सामने है, कुछ छुपा हुआ नहीं है। और सबसे ज्यादा चूल्हे का खाना पसंद करते हैं। तो ये देखो यहाँ पे क्या बना रहे हो भैया? आज ये सेव टमाटर की सब्जी है, दाल है और दही रायता है और लापसी है। अच्छा, लापसी तो 365 दिन है। आपके कस्टमर ने बताया था लापसी खाने स्पेशल यहाँ आता है। 365 दिन लापसी बनती है। तो ये देखो इनका देसी चूल्हा है। और इस पे जो बाजरी का सोगड़ा, जिसको हिंदी में बोलते हैं बाजरी की रोटी, और गेहूं की रोटी भी आप खा सकते हो। दोनों फैसिलिटी अवेलेबल है। दोनों बेस्ट, गेहूं की रोटी और बाजरी का सोगड़ा। और ये देखो इनका व्यू सामने, बहुत ही शानदार व्यू है। हाईवे के ऊपर खाने का मजा आ जाता है। और यहाँ कोई अगर बैठना चाहे तो यहाँ पे भी बैठ सकते हैं। ज्यादातर लोग बाहर बैठते हैं। बाहर बैठ के खाने में जो मजा आता है ना, ज्यादातर लोग बाहर ही बैठते हैं। आपका क्या नाम है? मेरा नाम महेंद्र पटेल। तो आप यहाँ खाना वगैरह बनाते हो? नहीं, तो मैं तो यहाँ सर्विस करता हूँ। अच्छा, सर्विस करते हो। तो ये देखो सर्विस करते हैं। तो अभी कौन बनाएगा अपने खाना? कौन बनाएगा? खाना तो इसका आपने बना लिया है। अच्छा, ये है। ये कौन सी सब्जी है? सेव टमाटर। ये देखो, और सेव भी वो जाडी वाली है, बारीक वाली नहीं। बड़ी वाली से खाने का मजा आ जाता है। दही रायता है। ये देखो इनका स्पेशल दही रायता, जो चूर के खा सकते हैं आराम से। खाने का ये जो टेस्ट ही बनता है एकदम, क्यों दही होता है गांव का। चटनी है। ये मिर्ची की चटनी है। सुबह शाम अलग अलग बनती है, नहीं? सुबह शाम और ये दाल है। अच्छा, ये दाल है। ये देखो इनकी दाल है, रोज फ्रेश बनाते हैं। रोज फ्रेश।
और ये लापसी। और ये है इनकी लापसी, जो खाने के लिए लोग यहाँ आते हैं स्पेशल। जोधपुर से स्पेशल आते हैं लोग, जोधपुर, पाली और ट्रक ड्राइवर, क्योंकि 365 दिन देसी घी में बनी हुई लापसी देते हैं। और यहाँ जो चूरमा देते हैं वो स्पेशल गुड़ का बना हुआ देते हैं। आप जब कभी भी आओगे गुड़ का चूरमा खाओ, मज़ा आएगा। अब काफ़ी लोग तो क्या है शक्कर का बनाते हैं, उसमें मज़ा नहीं आता है। गुड़ का चूरमा खाओगे तो आपको मज़ा आएगा। देसी गुड़ और बाजरी का सोगरा इनका स्पेशल है। और कैर सांगरी वगैरह ये सब्जी भी मिल जाती है इनके यहाँ पे। ये बनती है कैर सांगरी, वो गर्मी में बनती है। हाँ, और हरी सब्जी रोज चेंज होती है। हाँ, ये जैसे आज सेव टमाटर की बनाई है, तो कल सुबह हरी सब्जी बनाएंगे कोई भी। अच्छा, तो ये देखो इनका रसोई है। अभी क्या बना रहे हैं वहाँ पर? बाजरी की सोगरे बना रहे भाई साहब। आपका क्या नाम है सर? देवजी भाई पटेल। ये यहाँ के ओनर है। और कितना टाइम वगैरह हो गया थोड़ा आप बता दो। 16 साल। लोकेशन? लोकेशन नीमला काकड़ी। अच्छा, टाइमिंग तो वो 24 घंटे है आपके, एनी टाइम कभी भी आओ। किसी टाइम। वो तो कस्टमर ने बताया, अभी रिव्यू दिया था उन्होंने, तो उनसे पता चला कि स्पेशल 24 घंटा सेवा हाजिर है। स्पेशल लापसी आपके मस्ट ट्राई है। बिल्कुल। और इनकी थाली भी मस्ट ट्राई है। तो वो अभी देखो अपने लगा के बताएंगे भैया। वो बाजरी का सोगरा बना रहे हैं। मार्केट की बाजरी नहीं है। अच्छा, मार्केट की बाजरी नहीं है, देसी बाजरी है। खेत की बाजरी है, बगैर खाद की। अच्छा, तो यूरिया डीएपी डालते हैं ना, हाँ। वो बाजरी नहीं है। तो ये देखो बाजरी का भी फर्क पड़ता है। प्योर मतलब आप सब समझ लो ऑर्गेनिक है ये। जो लोग बोलते हैं ना ऑर्गेनिक खाना, तो खाद से बना हुआ है। और ये बाजरी का सोगरा बना रहे हैं। और तवा देखो आप कितना बड़ा है। और चूल्हे का खाने का मजा ही अलग आ जाता है। अंगीरा मत है क्या साहब? बिल्कुल। और टेस्ट में भी बहुत फर्क पड़ा है। लोग गैस में तो पसंद नहीं करे, चूल्हा में तो पसंद करे। लोग कैंसर होगा वो होगा। हाँ, बीमारियां घर वही जाए। यही तो है। तो ये देखो यहाँ ऑनर खुद काम कर रहे हैं। सबसे बड़ी बात स्टाफ वगैरह फुल है, पर ये खुद बनाते हैं। इनको शौक है खाना बनाने का, तभी तो 18 साल इन्होंने यहाँ पे काम किया है। क्या साहब? बिल्कुल साहब, काम करने का मजा ही है। ये देखो शरीर तैयार रहता है। बिल्कुल, ये इनका सोगरा है। स्टाफ के साथ साथ ये काम करते हैं। ऐसे लेडीज भी नहीं बनाता है। नहीं, लेडीज तो अब आजकल की लेडीज तो नहीं बना सकती। बनाए नहीं जानती है, बना के क्या? बिल्कुल सही कहा आपने। मेरे खुद के बच्चे के लोग यार ये वो सोगरे नहीं बना सकती। हाँ, वो तो जो सच है वो सच ही रहेगा। आजकल की लेडीज नहीं बना सकती, मैंने वही कहा है। और ये देखो सोगरा, साइज भी देखो आप, बहुत ही शानदार साइज है। ये हमारे भोला भाई है यूपी वाले। अच्छा, सोगरा बनाने के लिए 17-18 साल हो गए यहाँ पर मेरे पास ही काम करता तो है। ये देखो इनका व्यवहार कैसा रहा होगा। तब ये 18 साल से एक जगह पे है। और मैन है ये यूपी के। क्या भैया? यूपी के है और राजस्थानी सोगरा बना रहे हैं। सबसे बड़ी बात देखो आप। तो कैसा इनका व्यवहार वगैरह कैसा लगा आपको? सेठ जी का व्यवहार वगैरह कैसा है? अच्छा है। एक ना हाँ, अच्छा है। थोड़ा एक समझ में कम आया। नहीं, व्यवहार तो हमें भी बहुत अच्छा लगा। बात करते हैं ना 5 मिनट में पता चल जाता है। तो ये देखो सोगरा रेडी हो रहा है अपने। और सर्दी में स्पेशल हल्दी की सब्जी अगर आपको खानी हो हाईवे पे तो जम्बेश्वर आ जाना। इनकी गूगल मैप लोकेशन मैं नीचे डाल दूंगा, तो एक बार जरूर विजिट करना। मस्ट ट्राई फूड है। और अभी इनकी थाली लगेगी वो भी आपको बता देंगे। तो ये देखो सलाद आ गया है। और ये आ गई है सबसे पहले लापसी। बस, तो ये देखो सब्जी आ गई है, राब आ गई है, कड्डी आ गई है, सोगरा आ गया है। कभी लगाएंगे। सेल्फ सर्विस है, आपकी इच्छा हो उतना लो, पर मैं स्पेशली सबसे रिक्वेस्ट करूंगा उतना ही लो कि व्यर्थ ना जाए। आप और ले लो, उतना ही लो थाली में, व्यर्थ ना जाए नाली में। तो ये देखो इनका सोगरा आ गया है। और ये इनकी सब्जी ले लेते हैं अपन।
ये है दाल और ये है सेव की सब्जी, सेव टमाटर। ये है मिर्ची का कुट्टा, मिर्ची मसाला। मिर्ची मसाला। और ये है दाल। ओ बोल खाटो ने रे से की रोज डेली ये पिकअप चलाते हैं, तो एक बार कमेंट में आप भी कर देना। अभी इनकी ये थाली ट्राई करते हैं। घी में बनी हुई लापसी है। बहुत ही शानदार शुद्ध देसी घी में बनी हुई लापसी है। आप यहाँ होंगे, खाओगे, फिर कमेंट करके भी बता देना कि सही बोला या गलत बोला। हम अच्छा ही बताएंगे, गलत नहीं बताएंगे। बहुत ही अच्छी है, राजस्थानी फेमस लापसी है। 365 दिन मिलती है। आप जब कभी भी आओ, गूगल मैप लोकेशन मैं नीचे दे दूंगा। तो अभी ये फिनिश करते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। तो यहाँ देखो लाके रख देते हैं। आपकी मर्जी हो उतना खाओ, अनलिमिटेड खाना है, बस वेस्ट नहीं जाना चाहिए। और ये इनकी स्पेशल लापसी है, मस्ट ट्राई फूड है। तो एक बार ज़रूर आप विजिट करना। ये फिनिश करते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। तो लापसी का फुल मज़ा ले लिया हमने, खाना फिनिश कर दिया है। तो मिलेंगे बहुत ही जल्दी नेक्स्ट ढाबे पे। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। अभी बाबा के भक्त भी आए हुए हैं यहाँ पर, खाना खा रहे हैं। तो ये देखो यहाँ पे दीदी आए हुए हैं। तो दीदी कैसा लगा खाना आपको? खाना बहुत अच्छा है, तो थाली सिस्टम है। हम उदयपुर से आए हैं ऐसे खाने के लिए, अच्छा मतलब जा रहे हैं उधर पर, यहाँ पर खा रहे हैं। अच्छा, तो ये देखो उदयपुर से आए हैं खाना खाने के लिए। भाई अभी साथ में है कटी लापसी नहीं ली गई, इनकी मिट्टी बहुत अच्छी है, वो भी ट्राई करना आप। और ये देखो बाबा के भक्त भी आए हुए हैं, खाना खा रहे हैं यहाँ पे। जय बाबा रे। कहाँ से आए हो भैया? पाली। तो ये देखो पाली से आए हैं और यहाँ खाना खा रहे हैं। तो कैसा लगा आपको खाना? ये देखो बाबा के भक्त हैं। अभी पाली से रात को यही रुकोगे रात तो? अच्छा जोधपुर मसूरिया। तो ये पाली से आए हैं, तो एक बार आप भी जरूर विजिट करना। मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में।